सिनारेस्ट टैबलेट के लाभ। सिनारेस्ट न्यू टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जो सामान्य सर्दी के लक्षणों जैसे बंद नाक, नाक बहना, आंखों में पानी आना, छींक आना और कंजेशन या घुटन से प्रभावी रूप से राहत देती है। यह गाढ़े बलगम को ढीला करने में मदद करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है। इससे हवा को अंदर और बाहर जाने में आसानी होती है। यह रक्त वाहिकाओं को सिकोड़ देता है और तेजी से राहत देता है, जो कई घंटों तक रहता है।